तो दोस्तों वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल टॉय जॉय अनबॉक्स, जहां मिलते हैं सबसे बेस्ट टॉयज। आज हम लेके आए हैं गोयो कंपनी की मशीन गन। आओ इसे अनबॉक्स करके देखते हैं। वाओ कितनी अच्छी लग रही है। मुझे तो ये गन एकदम सोल्जर अंकल जैसी लग रही है। आओ इसे असेंबल करते हैं। सबसे पहले ये यहाँ पे ऐसे अटैच होता है, उसके बाद हमारा आगे का ऐसे अटैच होगा। वाओ कितनी बड़ी गन बन गई है ये। इसमें हम अब स्कोप अटैच करते हैं इस तरीके से, और अब इसका स्टैंड अटैच करते हैं इस तरीके से। और ये तो बहुत अच्छी गन बन गई है, बहुत बड़ा साइज बन गया है। आओ इसमें बुलेट्स भी लगाते हैं। उससे पहले हम इसमें सेल लगाते हैं। सेल यहाँ से लगेंगे, ये यहाँ से इस तरीके से खुलता है और इसमें सेल लगेंगे। उसके बाद इसको बंद करते हैं। अब इसमें लगाते हैं बुलेट्स। ये इस तरीके से बुलेट्स लगेंगे। वाओ ये तो घूम रही है बुलेट्स इसकी। आओ इसको पहले अटैच करते हैं, अब इसको चला के देखते हैं। वाओ ये तो बहुत अच्छी लग रही है। इसके अंदर तो लेजर लाइट भी है। ये गन तो मुझे बहुत अच्छी लगी। आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताओ आप लोगों को कैसी लग रही है ये गन। दोस्तों कैसी लगी हमारी ये वीडियो? अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो और शेयर करो। ऐसी ही और अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे पेज को सब्सक्राइब करो और हमें कमेंट करके जरूर बताओ आप और कौन सा टॉय देखना चाहते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी प्लेइंग, थैंक यू।